हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। कल हमारा वो काम नहीं हुआ, तो इसके लिए हम फिर से आज आ रहे हैं वहाँ पे। फिर 15 किलोमीटर ट्रैवल करना पड़ेगा, फिर मड़गांव जाना पड़ेगा। तो फिर निकलते हैं। वो चाचा रही फिर देखेंगे वो, क्योंकि ना हमको बोले थे कि कल आ जाओ, फिर कल हम आपका बाइक देखते हैं क्या हुआ है। तो बेसिकली हमको वो कार्बन फिल्टर ही क्लीन करना पड़ेगा। तो ठीक है, यहाँ से आप निकलते हैं। पहले आपको डायरेक्ट में गैरेज में मिलता हूँ। ओके, ठीक है। तो दोस्तों हम फाइनल पहुंच चुके हैं गैरेज पे, आप देख सकते हो। A few moments later. तो दोस्तों आज भी अंकल से हमारा बात हो गया, बट अभी भी अंकल बोल रहे हैं क्या है, हम बिजी हैं। अभी उनके पास भी बहुत काम पेंडिंग है, बट मेरे पास इतना टाइम नहीं है। तो मैं अभी थोड़ा देर एक 15-20 मिनट रुका, बट फिर भी बोल रहे कि 4 बजे तक तुम्हारा हो जाएगा। बट मैंने इतना टाइम तक मैं यहाँ पे खड़ा नहीं हो सकता हूँ। तो फिर देखता हूँ आगे कहाँ पे गैरेज है, कि तो वहाँ पे जाता हूँ फिर। और एक गैरेज को फ़ोन किया था, तो वहाँ पे मेरे को रिप्लाई आया कि वहाँ पे जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ से फिर निकलते हैं अभी। A few moments later. तो फाइनली ये दुकान में पहुंच गए हम। अब देख सकते हो इधर ही वही दुकान है, ये सामने वाला। वो भैया नहीं है क्या? वो भैया नहीं है, और एक थे। अभी फ़ोन किया था उनको। तो दोस्तों भैया को हम बोल चुके हैं गाड़ी का क्या क्या प्रॉब्लम था, देखते हैं वो क्या करते हैं। बाइक रिपेयर हो गया, अभी माइलेज टेस्ट करेंगे, देखेंगे क्या माइलेज देता है। तो दोस्तों आज के लिए टाटा बाय बाय, गुड नाइट। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।